ओ बस बस भाई बस लवीज बस बहुत है भाई। हैप्पी होली। बदला होली चलेंगे बांधने। बस चलो चलते हैं फ्रेंड्स, आ देखो होली हो पर लवीज ने देखो गुलाल ले रखा है, वो भी गुलाबी कलर वाला। और पिचकारी देखो कितनी बड़ी है। और ये परी को चलेगा भाई भाड़ने के लिए। चलो चलते हैं। आपने भाई पुचकारी प्लान रख दिया। अब देखिए लवीज जा रहा है, फिर उनको परी सो रही है और परी को कुछ भी पता नहीं है। देखो फिर परी सो रही है, परी को कुछ भी पता नहीं है और लवीज ने बांध दिया। ओए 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 ओए। ओ लवी सब परी ने हैप्पी होली खेल लिए भैया। देखो परी ने, और परी के पास भी कलर है। परी आपके पास पक्का कलर भी है क्या? बस बाबा बस बस भाई बस लवी बस बहुत है भाई। हैप्पी होली। बदला परी आपके पास पक्का कलर भी है क्या? हाँ। वाह यार पक्का कलर भी है आपके पास। तो देखो यार भाई पक्का कलर। और तभी परी ने देखो पक्के कलर से देखो पानी गोल बना लिया, पक्का वाला लाल कलर। ओ देखो वाटर बलून, परी ने वाटर बलून भी भरे हुए हैं। और फ्रेंड्स लवीज की खेड़ नहीं, अब लवीज को है ना बांध देगी पूरी। परी पिचकारी भी रखी हुई है देखो उसकी बड़ी वाली। और फ्रेंड देखो परी को पक्का कलर ले लिया परी ने, गुलाल भी ले लिया। फ्रेंड देखो एक कौन सी कलर की है? ये है भाई केसरिया कलर की। ओ येलो कलर की गुलाल भी है परी के पास। तो येलो कलर। तो परी आप क्या क्या लोगे साथ में लवीज से बदला लेने के लिए होली का? ओ दोनों चीजें लोगे तो चलते हैं अभी। तो आप ऐसा करते हैं ना, आपकी पिचकारी भी लेके चलते हैं ना। देखो पिचकारी रखी हुई ना आपकी, तो पिचकारी में ना कलर भर लेते हैं अपन। वो ये कलर वाला ठीक है, ठीक है रखो सही तरीके से। वही वही देखो भाई परी दीदी पूरा कलर भरी है। मतलब इसका पूरा मतलब बांध देगी परी, अब गंदा कर देगी। एक बार चला के बताओ देखो दीवार पे सामने कौन सा कलर आता है। ओए चलता है क्या? अब ऐसे ऐसे को भरते हैं दोबारा। वो भर लिया परी ना पूरा। अब परी अपन ऐसा करते हैं वाटर बलून भी ले लेते हैं साथ में। आपको बात देखो कितने सारे परी आपने वाटर बलून कब भरे थे? ये मैंने अभी वाटर भरे थे। ले लो अपन ऐसा करते हैं परी, इस पॉलीथीन में डाल लेते हैं वाटर बलून बहुत सारे। ये वाटर बलून है ना, इस परी में इस थैली में डाल लेते हैं। ठीक है मैं इनकी मदद करा देता हूँ, थोड़ी सी पुचकारी पकड़ लेता हूँ फ्रेंड्स। और परी देखो तैयारी करिए वाटर बलून की। वाटर बलून भी डाल लो परी 3-4, लव इसके मारने में काम आएगा। 1 2 3 बहुत है परी। चलो चलते हैं ठीक है। अब लवीश को ढूंढना पड़ेगा अपने को, कहाँ पे है लवीश। ओ मिल गया लवीश, ये छुपा हुआ है फ्रेंड देखो छुपा हुआ है। नहीं नहीं बस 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 भाई बस। अब परी उसको भैया को ना एक वाटर बलून मारो उसके। अब आपके पास पूरा पानी अभी खत्म हो चुका है पिचकारी में। परी दीदी अब वाटर बलून निकाल के मारेगी भैया को। भाई साहब लवीश की खेल नहीं, अब लवीश की खेल नहीं है फिर भाई। ओ गए ओ शी ओए मार दिया। ओए लवीश को भी वाटर बलून मार दिया परी ने। ये परी अब बदले ले रही है बदला भाई लवीश को रो मार दिया भाई। भाई आपको भी मारना पड़ेगा फटा वाटर बलून। ये हैप्पी होली भाई। पास में जाके लगाओ, ऐसे तो आंखों में चल जाएगा कलर। पास में जाके लगाओ, पास में जाके नहीं उसके गाल पे लगाओ परी, ऐसे नहीं लगाते। गाल पे जाके लगाओ, गाल पे लगाओ भैया यार। आपको गाल पे लगाने देना। आपने भी परी को देखो कितना गंदा किया था। लगाओ परी गाल पे जाके लगाओ जाओ। नहीं पहले परी को लगाना पड़ेगा ना पूरा। परी आपको गाल पे लगाओ पहले। अब ऐसा करते हैं परी को देते हैं पिचकारी फ्रेंड्स। वाटर बलून भी कितने सारे हैं। लो अब लवीश की खेर नहीं।
चला गया वो, देखो इधर बू। भाई दोबारा कलर बनना पड़ेगा, खत्म हो गया उसमें। ठीक है आप भी भरो। ओ भाई दोनों में कंपटीशन चल रहा है खतरनाक वाला, आप देखा कौन जीतता है इसमें तो। ओए ये भाई परी को डर लगता है जाता है, लविश बहुत खतरनाक इंसान है। देखो इधर बोलो। बाय बाय करो, बाय। आप पूरे गंदे हो चुके हो क्या? अरे देख पूरी की हालत। ओए ओए लविश गिर चुका है, लग गई उसके। भाई स्लिप हो गया भाई, लविश भी स्लिप हो गया। ठीक है अब मेरी बात सुनो, अब आपके फ्रेंड्स को बाहर निकले, फ्रेंड्स से होली खेलने के लिए चलेंगे अपन बाहर की साइड पे, ठीक है ना। आप आपके कलर ले लो फटाफट और चप्पल पहन लो। लविश आप भी आपके शूज पहन लो। नहीं बाहर दे भाई, बहुत सारा गंदा हो चुकी है पर अब इसको कैसा करते हैं, है ना क्या। अब इसको है ना अपन उधर लेके चलते हैं मेन रोड पे, ठीक है। लविश अब आपके शूज पहन लो आप। परी आपने ले लिया कलर? हाँ। और आपको पक्का वाला कलर कहाँ है? उसको ढूंढना पड़ेगा फ्रेंड्स अपने को। लविश आपको गुलाल भी ले लो आप जल्दी से, गुलाल रखा हुआ आपका। शूज पहन लो ठीक है। अब चलते हैं। हाँ ये पा गया भाई, पक्का वाला कलर भी पा गया भाई, देखें। अब चलते हैं आप। ओ बहुत सारा कलर भी है। अब पिचकारी भर लो दोनों अपनी अपनी, ठीक है ना। चलते हैं फ्रेंड, है ना। हाँ अभी आपका कलर ले लो परी, आप है ना आपकी पिचकारी भर लो इसमें से। ये लो मुझे दे दो, बाकी तो मुझे दे दो आप पकड़ने के लिए गुलाल वाला। इस गुलाल जैसा करते हैं, भैया की थैली में डाल लो एक में, भैया की थैली में इकट्ठा कर लेता हूँ। अब चलते हैं आपके फ्रेंडों को बाहर। ठीक है।